फुल कर दो, पावर पावर। अभी दिन भी नहीं निकला, अंधेरा ही है, 4:50 हो रहे हैं। दिस इज़ द फर्स्ट टाइम मैं इतनी जल्दी राइड पे जा रहा हूँ। और मैं आज राइड पे जा रहा हूँ बॉस ग्रुप के साथ। 2-3 दिन से शिखर से बात हो रही है, वो भी बुला रहा है। और आज काफ़ी ज़्यादा बाइकर्स भी आ रहे हैं। कुछ है, मुझे नहीं पता क्या है, तो वहीं जाके पता लगेगा। 5:30 का टाइम है मिलने का, यमुना एक्सप्रेसवे टोल पे। तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, नमस्ते। बड़ों को पैरी पना और छोटों को हेलो। सो व्हाट्सअप एवरीबॉडी, होप करता हूँ आप लोग भी मेरी तरह अच्छे ही होंगे। तो सबसे पहले पहुँच जाता हूँ उनके पास टाइम से। आज लेट नहीं होना चाहिए मुझे। 5:15 वहाँ मिलने का टाइम है और हार्डली 20-25 मिनट ही लगेंगे वहाँ पहुँचने में। लो जी, देखते देखते दिन भी निकल गया। देखते देखते क्या 4:50 हुए थे, अब 5 ही बजे, 10 मिनट में दिन निकल गया। तो बाइक पे बैठे बैठे दिन से रात हो जाती है और रात से दिन हो जाता है। ध्यान से देखिए इस चश्मे वाला इंसान को, ये कैमरा कहीं पे भी नहीं छोड़ता है। क्या हो रहा है? क्या हाल है मेरे भाई के? नहीं, हाल तो बेकार है। आज तो उठ गए, क्या बात है? आज तो बारिश। आपके फोन ने उठा दिया सुबह सुबह। बोलो तो सही। मेरे को लगा कुछ बोलो। हनी सिंह है भाई, रोलिंग टाइम शुरू हो गया है। ये पढ़े लिखे लोग सारे छोड़ो, हाँ, ये लाइन अप कर रहे हैं। लाइन अप पे मिलते हैं, शॉर्ट्स देखना कैसे लगे। और अगर अभी तक नहीं किया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब टू बियर्ड बाइकर। अबे ये कहाँ से आ गया भाई? अनदर Z800। तो मैंने 4-5 देखी आज और सब में अलग अलग एग्जॉस्ट लगा हुआ है। तो उन्हीं को देख के मेरे को मेरा भी एग्जॉस्ट चेंज करवाने का मन हो गया कि अपनी बाइक का भी चेंज करवा ही दूँ। मेरी वाली से काफ़ी ज़्यादा लाउड साउंड है इनका, तभी मेरा भी मन कर गया कि अब लगवाना है तो ये लगवाना है। लेकिन अभी नहीं लगवाऊँगा, अभी मेरी 2-3 राइड डिसाइड हैं जो एक्सट्रीम राइड में करने वाला हूँ इसी पे। तो उनका भी खर्चा है, तो वो करके लगवाऊंगा। मोस्ट प्रोबेबली 3 महीने में चेंज करवा लूँगा, उससे पहले वो दोनों राइड्स हो जाएंगी। ये देखो इसका साउंड भी कितना लाउड था। वटा व्हीली मैन, वटा व्हीली, अल्टीमेट अल्टीमेट, कोई जवाब ही नहीं। तो बीच बीच में 1-2 मीटिंग पॉइंट्स होते हैं, मीटिंग पॉइंट और ब्रेक पॉइंट, वट एवर यू वांट टू से, कि जितने पीछे बंदे रह गए हैं वो आगे इकट्ठे हो जाएं। तो मैं आपको बता दूं ये मैनेज कैसे करते हैं इतने सारे बंदे। जो फ्रंट पे रहता है एक बंदा, मिड पे रहता है एक बंदा, लास्ट में रहता है, और 2-4 बंदे और हैं जिन्होंने ब्लूटूथ अटैच किए हुए हैं अपने। उससे ये बोलते हैं कि हाँ वेट करो, पीछे बंदे रह गए हैं, ये आगे चलो, मतलब जो भी है सब कुछ उसी से मैनेज होता है। काफ़ी अच्छा लगा मुझे देखकर।
मतलब आज की राइड का मज़ा ही आ गया। पूरी रोड पे बाइक्स ही बाइक्स हैं, बाइक्स ही बाइक्स हैं। इतना तो मैं 2 टायर पे तेज नहीं चला सकता जितना ये 1 टायर पे चलाते हैं। सुबह सुबह जल्दी निकलने का एक फ़ायदा तो होता है, मौसम आपको एकदम बढ़िया मिलता है और धूप निकलने से पहले पहले हम घर भी पहुंच जाएंगे मे बी। नाउ वी आर गोइंग टुवर्ड्स क्राउन प्लाजा। तो मेरे को ये SC का प्रोजेक्ट बहुत बढ़िया लगा, अल्टीमेट साउंड है। आया ना मज़ा। तो भी आगे रुकेंगे तो कोशिश करूंगा दोबारा से सुनाऊंगा, तो यही लगवाने वाला हूं मैं भी। तो अभी मैंने जिसकी आवाज़ के बारे में बात कर रहा था, SC प्रोजेक्ट, तो अब ये चलाने वाला हूं मैं। और भाई ने विंडशील्ड भी नहीं लगाई हुई। काफी ज्यादा लाउड हो गया था, काफी ज्यादा। और पहले मैं यही वाले मिरर लगाने की सोच रहा था, लेकिन इसमें विजिबिलिटी थोड़ी कम रहती है, थोड़ी नहीं बहुत ही कम रहती है। आपको हल्का झुक के देखना पड़ेगा पीछे कौन आ रहा है कौन नहीं। लेकिन इसकी साउंड का तो दीवाना हो गया भाई मैं। अब मैं सच बताऊं तो मेरी बाइक बिल्कुल ज़ीरो है साउंड के मामले में, इसके सामने मतलब दिल खुश हो गया। घर जाके जब एडिटिंग करने बैठूंगा, अगर बाइक्स की आवाज़ बढ़िया आ रही होगी तो मैं इस वीडियो में सॉन्ग नहीं डालने वाला, जैसे मैं बैकग्राउंड में हमेशा सॉन्ग डालता हूँ। अब बस वो मेरे माइक पे डिपेंड करता है कैसी आवाज़ आ रही होगी। सो हियर वी आर एट क्राउन प्लाजा। तो आपको इसकी मैं क्लियर साउंड सुनाता हूँ, इस कैमरे में ज़्यादा क्लियर आएगी। भाई मैंने तो कान बंद कर लिए थे। तो बस अब इसी की बारी है मेरी बाइक में। ये इन्होंने 1115 एनिवर्सरी में निकाली 115 स्पेशल एडिशन है इनका, इम्पोज्ड है लेदर। देखिए ये स्पेशल एडिशन उन्होंने बोल के आपको बेची। स्पेशल एडिशन करके बेची और सिर्फ 65,000 का फटका लगा है। ये जैकेट 65,000 रुपए की है और ये इतनी हल्की जैकेट है। एक बार टच करके देखो। अब टच कर सर, टच करने के आपके 150-200 रुपए लग जाएंगे। और ये तो बहुत इसको टच करने के आप कितने पैसे लेते हैं? राइडर के लिए सही रहती है, बैठा जमा रहता बाइक के ऊपर। इसके अंदर खासियत ये है, आप राइड करते हुए 150-200 पे भी जाएंगे, बाइक आपके नीचे चली जाएगी लेकिन आप नहीं जाओगे। आप वहीं के वहीं रह जाइए, आप वहीं के वहीं सीट पर। नहीं इसको टच करने के कितने पैसे लेते हैं आप? आजकल तो अपने दोस्तों के लिए, भाइयों के लिए तो फ्री है, फ्री है। अदरवाइज ये ऑप्शन में बेचूंगा।
आवाज़ थोड़ी लो होगी। ये भाई से मिलवा दूँ जो ब्लैक पूछा देखी थी ना, बिल्ली मारती हुई श्याम जा रही थी। वीडियो से प्यार इतना भाई क्या करें, अपने उड़ जाती है यार भाई। आप ही बता देना कमेंट सेक्शन में कि मज़ा आया व्हीली देख के नहीं आया। मेरे को तो भाई चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाई का मेरे। मैं तो फ़ैन हो गया भाई की व्हीली का, सीखने वाला हूँ जल्दी। लेकिन वीडियो में नहीं दिखूंगा मारता हुआ अलग से। तो काफ़ी बाइक्स हैं आज और ये बाइक की मस्टैंग भी है। अल्टीमेट डे रहा आज का, मज़ा आ गया राइड करके। या तो ब्रेकफास्ट कर लिया, बस अब यहाँ से निकल रहे हैं और धूप इतनी है आगे ब्लॉग नहीं बनाऊंगा, मन ही नहीं करेगा कुछ बोलने का। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।